तो फ्रेंड्स, मेरे चैनल शिखा बख्शी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे शिशु को डकार कैसे दिलाएं, हाउ टू बर्प अ बेबी। देखिए, जो न्यू बॉर्न बेबी होते हैं उनका पेट बहुत छोटा सा होता है। मान लीजिए कि एक बेसन के लड्डू जितना उनका पेट होता है। तो डॉक्टर भी कहते हैं कि थोड़ा थोड़ा दूध थोड़ी थोड़ी देर में बच्चे को पिलाते रहें, जिससे बच्चा जल्दी से डाइजेस्ट कर पाए। जब आप बच्चे को बॉटल से फीड कराती हैं या ब्रेस्ट फीड कराती हैं तो बच्चे के पेट में हवा के बुलबुले जमा हो जाते हैं, जो बच्चे को अनकंफर्टेबल महसूस कराते हैं। जब बच्चा अनकंफर्टेबल हो जाए, चिड़चिड़ा हो जाए, ब्रेस्ट फीड या बॉटल फीड एकदम छोड़ के जोर जोर से रोने लगे, तो आप जान लीजिए कि बच्चे को डकार दिलाना है। बच्चे को आपने दोनों तरफ से ब्रेस्ट फीड कराना है। जब आप एक तरफ 5 से 10 मिनट बच्चे को ब्रेस्ट फीड करा लेती हैं, तो दूसरी साइड लेने से पहले आप बच्चे को डकार दिलाएं। न्यूबॉर्न से लेकर 8 महीने तक के बच्चों को डकार दिलाने की जरूरत होती है। 8 महीने तक बच्चा इतना बड़ा हो जाता है कि उसे डकार दिलाने की जरूरत नहीं पड़ती। अब मैं आपको शिशु को डकार कैसे दिलाएं इसका डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करें। जो सबसे पहला स्टेप है वो ये है कि आपने बच्चे को अपनी छाती पे लेना है, ऐसे, और जो बच्चे की चिन है वो आपके कंधे पे होनी चाहिए, और आपने बच्चे को ऐसे सहलाना है। धीरे धीरे पीछे से सहलाते हुए, थपथपाते हुए, बड़े प्यार से ऐसे करना है और बच्चे को डकार आ जाएगा। तो ये तो हो गया स्टेप नंबर 1। अब मैं अपना कैमरा सेट करके आपको स्टेप नंबर 2 दिखाती हूँ। दूसरे स्टेप में आपने बच्चे को ऐसे गोदी में बिठा लेना है। ध्यान रखिए, इस समय जो न्यूबॉर्न बेबी होते हैं उनकी गर्दन नहीं टिकी होती है, तो आपने बच्चे को यहाँ से, उनकी नेक पर नहीं, यहाँ से कंधे के पास से ऐसे सहारा देना है और थोड़ा सा बच्चे को आगे झुकाना है, ऐसे। ये देखिए, गर्दन तक नहीं देनी है। ये देखिए, ऐसे शोल्डर तक आपका हाथ चला जाएगा, ऐसे करके थोड़ा सा बच्चे को आगे झुकाते हुए पीछे से बच्चे की पीठ थपथपानी है। तो ऐसे करके भी बच्चे को डकार आ जाता है। आप बहुत छोटे बच्चों को ऐसे ही डकार दिलाएं जब तक बच्चे की गर्दन सेट ना हो। ये हो गया स्टेप नंबर 2। अब देखते हैं 3। आपने बच्चे को गोदी में ऐसे उल्टा लेटा लेना है और ये वाला हाथ अपने बच्चे की चिन के नीचे रखना है, ऐसे। और हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो बच्चे का नीचे वाला पोर्शन है वो तो ऐसे नीचे रहे, लेकिन गर्दन वाला जो हिस्सा है वो ऊपर रहे, ऐसे। थोड़ा सा आप अपनी गोद को ऐसे ऊपर भी कर सकती हैं, घुटने को, क्योंकि ऐसे तो बच्चा दूध नहीं लुढ़काएगा। नहीं तो ऐसे अगर आप नीचे करेंगी और ऐसे दिलाएंगी तो बच्चे को वॉमिट होने का डर रहता है। ऐसे करके बच्चे की पीठ थपथपाएंगी धीरे धीरे, तो भी बच्चे को डकार आ जाएगा। ये हो गया स्टेप नंबर 3। हाथ आपने ऐसे रखना है बच्चे को सहारा देने के लिए। अब स्टेप नंबर 4 है, बच्चे को आप अपनी बाजू पर लेकर भी डकार दिला सकती हैं, ऐसे। बच्चा बहुत छोटा होता है, ये तो खैर टॉय है, तो ऐसे, ये देखिए, ऐसे जो चिन है ये ऐसे बच्चे की सटी हुई है। अब ऐसे पीठ थपाते हुए ऐसे रखना है, तो बच्चे को ऐसे पे डकार आ जाता है। तो बच्चे को जब तक डकार ना आए तो आप ऐसे 1 से लेकर 4 तक जितने स्टेप हैं करके देखिए, बच्चे को डकार आ जाएगा। तो ये कुछ स्टेप्स थे जो मैंने आपको बताए। बच्चे को डकार दिलाने में 5 से 10 मिनट का समय लग सकता है। फिर भी बच्चा डकार ना ले तो बच्चे को आप समझ लीजिए डकार लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन बच्चा डकार नहीं ले रहा है और रोता जा रहा है तो आप अपनी कोशिश जारी रखें। ये आपको देखना है कि बच्चे को डकार दिलाना है या नहीं। बच्चा हैप्पी लगे, कंफर्टेबल लगे और ब्रेस्ट फीड करता करता सो जाए या बॉटल फीड करता करता सो जाए तो बच्चे को डकार दिलाने की जरूरत नहीं है। तो फिर मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा।
और अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, और जो मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में।